तो ये एक एम्पलीफायर हमारा शॉप में आया रिपेयरिंग करने के लिए। पहले ये ऑन तो है, हाँ सब कुछ वर्किंग है, लेकिन साउंड नहीं है। साउंड आप देख सकते हैं इधर भी, जो साउंड का वो लाइट जो ग्लो होता है साउंड के साथ, वो भी नहीं है। वॉल्यूम फुल है वैसे, वो फुल नहीं था मैंने फुल किया, लेकिन साउंड बिल्कुल भी नहीं है, जीरो साउंड है। मैंने ऑलरेडी जो है बहुत चीज़ें को टेस्ट किया, ये बोर्ड भी ओपन किया था, ये डाउन भी ओपन किया था, अब ये भी ओपन किया। बहुत मुश्किल है, लेकिन मैंने क्या देखा, अच्छा है। इधर एक आईसी है, ये देखो, NE 5532। तो इस पर अगर हम वोल्टेज देंगे, इधर जो इसका जो सप्लाई पिन है ना, ये पॉजिटिव है, ये वाला नेगेटिव है। इधर हम पावर सप्लाई वोल्टेज देंगे तो ये जो है साउंड आता है, साउंड आता है। फिर इसको वॉल्यूम को थोड़ा डिक्रीज करते हैं, क्योंकि साउंड ज़्यादा है, मैंने सीरीज में डाला है, तो तभी साउंड आया बराबर। तो इधर हम वोल्टेज देंगे इस आईसी के जो सप्लाई वाला टर्मिनल है। इधर एक वायर को पावर सप्लाई का मैंने ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया। पावर सप्लाई मेरा 12% है, आप देख सकते हैं। ये पावर सप्लाई का नेगेटिव वाला टर्मिनल है, ये पॉजिटिव वाला टर्मिनल में इधर जो आई से है हमारा, ये एक साउंड एम्पलीफायर है, शायद इसके लिए लगा है। तो इस पर वोल्टेज देंगे सप्लाई वोल्ट पर, तो हमारा जो साउंड है वो ऑन होता है, वर्किंग। तो मैं क्या किया, मैं इधर पूरा सर्च किया, मैं सोचा शायद ट्रांजिस्टर वगैरह रजिस्टर वगैरह खराब होगा, लेकिन सब कुछ ठीक है। अभी मेरे पास टाइम भी ज़्यादा नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपली इधर एक अडाप्टर डालूंगा। ये जो आईसी है, मैं आपको अभी डायग्राम दिखाता हूँ आपको, ये आपने कहाँ पर लगाना है, ठीक है। एक 12 वोल्ट 1 एम्पेयर का अडाप्टर है, इधर कहीं हम लगा सकते हैं, इसको बस करेंगे चालू हो जाएगा। तो मैं इस आईसी का जो डाटा शीट था उसको रीड किया। सो ये जो पावर सप्लाई है, इसको जो सप्लाई वोल्टेज है आईसी का, उस पर मैंने 12 वोल्ट एडाप्टर जो है कनेक्ट कर दिया है। और क्योंकि इसमें ये इधर जो वोल्टेज आएगा वो उस ट्रांजिस्टर से आएगा, ट्रांजिस्टर भी ठीक है, इसका बेस रजिस्टर भी ठीक है, सब कुछ ठीक है, लेकिन स्टिल जो है इसको सप्लाई वोल्टेज नहीं मिलता है इस आईसी को, इसलिए ये साउंड नहीं देता है। ओके, तो हमने क्या किया, हमने सिंपली जो है वो इधर भी, क्योंकि ये इस आईसी का काम है, ये ट्रांजिस्टर ये देगा इधर 12 वोल्ट, लेकिन ये नहीं दे रहा है। मैंने ट्रेस कर दिया, लेकिन नहीं हुआ। मेरा ट्रांजिस्टर चेक किया, प्रिंट वगैरह चेक किया, लेकिन मुश्किल नहीं, हम इधर दूसरा पावर सप्लाई लगाया। ये भी अच्छा से, ये भी अच्छा चलेगा, ये इससे ज़्यादा चलेगा, बेटर तो ओरिजिनल, बिकॉज ट्रांजिस्टर हीट होगा, बाद में वोल्टेज जाएगा आएगा। ये अभी अच्छा चलेगा। सभी मैंने इधर एडाप्टर लगा दिया है। अभी इसको जो कनेक्शन है, एसी कनेक्शन, उधर मैं ट्रांसफार्मर से इधर किस कहीं से पकड़ूंगा जिधर इजी हो ना, जो बटन से भी आना हो इधर से। तो एक को मैं कनेक्शन करके फिर आपको बताता हूँ। अभी जो है पूरा रेडी हो गया है, मैं अडाप्टर फिक्स किया उधर, ठीक है। नेट थोड़ा स्लो चल रहा है ये।
पूरा जो है हमारा एम्पलीफायर 100% कंप्लीट हो चुका है। तो आज का ये वीडियो था, ये सिंपली मैंने ये अडाप्टर लगाया ये वाला उधर, और ये रेडी हो गया।